जय हिंद साथियों, एसएससी सीजीएल टीयर 2 मेंस के जो है इवनिंग शिफ्ट के टाइपिंग का शिफ्ट समाप्त हो चुका है। अभी बच्चों से हम लोग जानेंगे कि किसके कितने स्ट्रोक बन रहे हैं, कीबोर्ड हार्ड थे कि नॉर्मल थे, एक्यूरेसी कितनी हो रही है, सारे डाउट को क्लियर करेंगे। कैसा हुआ टाइपिंग? अच्छा हुआ सर। अच्छा, कितने स्ट्रोक बने हैं? 1915। 1915। एक्यूरेसी सर गलती लगभग जैसे अपने अनुसार होता है ना, कितना परसेंट सही है, कुछ ही गलती हुआ है? हाँ, कुछ ही मान के चलिए 10%। 90% के आसपास एक्यूरेसी है। जी सर। अच्छा, पैसेज किस टॉपिक से संबंधित था जो आया था लिखने के लिए? सर नॉर्मल पैसेज था, उसमें जैसे ज़्यादा टफ इस बार नहीं था, बस कामा और फुल स्टॉप के अलावा और कोई वैसा वो कुछ ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर नहीं था? नहीं, बस फुल स्टॉप और कामा यही था। अच्छा, कीबोर्ड हार्ड था कि नॉर्मल था? मेरा तो सर नॉर्मल था। नॉर्मल था जी। चलिए, थैंक यू, बढ़िया हुआ है। कितने स्ट्रोक बन रहे थे? 2004। 2004। एक्यूरेसी लगभग क्या होगी? एक्यूरेसी 98 प्लस होगी मेरी। 98%। क्या बात है, तो आपका आज से फाइनल सिलेक्शन है, फाइनल सिलेक्शन। कीबोर्ड क्या था, हार्ड था नॉर्मल था? कीबोर्ड हार्ड था। बटन इसके यहाँ के थोड़े दिक्कत है, बटन यहाँ की थोड़ी गड़बड़ थी। बटन गड़बड़ थी? बटन क्या आपने चेंज करने के लिए नहीं बोला? चेंज कराया मैंने, दूसरा कीबोर्ड लिया, बट तब भी वो क्योंकि यूज़ नहीं है यहाँ पे ना, यहाँ पे टाइपिंग ज़्यादा होती नहीं है। अच्छा अच्छा, इसीलिए तो इसीलिए आप। अच्छा, जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म भरना था उसमें ऑटोमेटिक सेव हो गया था कि सेव किए थे? सेव किया था, क्योंकि पहले बच्चों का इशू था कि मदर नेम जो है नहीं कुछ लोग टाइप किए थे, हाँ नहीं किए थे। आप किए सेव थे? करना पड़ा है उसको, सेव। चलिए, थैंक यू। कैसा हुआ है? टाइपिंग सही गया। सही हुआ है। कितना स्ट्रोक बन रहा था? 2000 ना, 2000 कंप्लीट गया। हाँ, एक्यूरेसी लगभग क्या होगी? एक्यूरेसी तो यहाँ नहीं दिखा रहा था। नहीं दिखाता नहीं है, लेकिन लगभग रहता है ना कि अब कितना गलती हुआ है। नहीं, हमारा 97-95 जा रहा था घर पे मॉक पे। काफ़ी अच्छा है। कीबोर्ड हार्ड था नॉर्मल था? अब मिक्स था, कई बच्चों का अलग अलग मिला है, हमको सॉफ्ट वाला मिला है, सही मिला है। टॉपिक क्या पूछा गया था? टॉपिक तो इसमें यही जो टाइपिंग के लिए पैसेज होता है। पैसेज रैंडमली आया था और उसमें कोई स्पेशल ना कैरेक्टर स्पेशल था कोई ना, बहुत सारे वर्ड्स थे, बस एक जगह एक ईयर दिया था 1980s करके, बाकी सब नॉर्मल ही थे, कुछ ज़्यादा स्पेशल कुछ भी नहीं। आपके कितने स्ट्रोक बने? 1993। 1993। एक्यूरेसी लगभग कितनी होगी आपकी? एक्यूरेसी एक्चुअली हमने 10 मिनट पहले ही कर लिया था, मतलब 5 मिनट पहले कर लिया था, 10 मिनट में। फिर हम जाके ऊपर जो भी चीज़ें जैसे कहीं एक्स्ट्रा वर्ड टाइप हो गया हो, कोई कैरेक्टर, उसको सही कर करके लास्ट तक हम पहुँचे थे। मे बी सही होगा पूरा। कितने दिन से टाइपिंग कर रहे थे इसके लिए? टाइपिंग तो मेरा बहुत, इसके लिए नहीं, मतलब टाइपिंग पहले से मैं करता आ रहा पहले हूँ, से आपकी टाइपिंग में 1 सालों से। हाँ, स्पीड हमारी 40-45 रहती है, कोई इशू नहीं हुआ मुझे। आप कितने दिन से टाइपिंग कर रहे थे? हमारा भी पहले से है, पहले से आपका भी? हमारा पुराना कई सालों से है। तो चलिए, थैंक यू, ऑल द बेस्ट। कैसा हुआ टाइपिंग? बढ़िया बढ़िया। कितना स्ट्रोक बन रहा था? हमारा कम हुआ, तैयारी नहीं किए थे बढ़िया से, अभी कितना बना? लेकिन मैथ ही रीडिंग बहुत आसान आ रहा है। अच्छा, सुबह वाले का बता रहे हैं आप? हाँ, मैथ इतना आसान आ रहा है कि जो पढ़ने वाले बच्चे हैं 30 में 30 मार देंगे, फिक्स है। बिना हाँ, पढ़े? मतलब जो कम पढ़ के आ रहे हैं वो 25 मार रहे हैं, तो जो पढ़ने वाले सीरियस है वो बंदा 30 में 30 मारेगा। अच्छा, टाइपिंग बताइए, स्ट्रोक कितना बन रहा था? टाइपिंग मतलब कि ज़्यादातर बच्चे 2000 मार दे रहे हैं, लेकिन मेरा तो तैयारी नहीं था, इसलिए कम कितना हुआ। हुआ? मेरा हुआ है 1200। 1200 हुआ। कितने दिन से टाइपिंग कर रहे हैं? 10 दिन से। 10 दिन में 1200 तो काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस है भाई आपका। हाँ। लोग सालों से कर रहे हैं, तब 1900-2000 पहुँचे हैं। चलिए, एक्यूरेसी लगभग कितनी थी? एक्यूरेसी 95 प्लस होगी। 95। कीबोर्ड आपका हार्ड था नॉर्मल था? नॉर्मल था, वो मंगवाए थे, चेंज करवा के मंगवाए थे। चेंज करवाया। चलिए, आपने काफ़ी अच्छा कार्य किया, थैंक यू, ऑल द बेस्ट। हुआ टाइपिंग? एकदम बढ़िया। बढ़िया। क्या स्ट्रोक बन रहा था? की स्ट्रोक तो बना है 1990, बट फ़ायदा ये हुआ है कि कीबोर्ड मुझे सॉफ्ट मिल गया था। बाकी कई लड़कों के साथ कीबोर्ड की वजह से टाइपिंग पूरी नहीं हो पाई। चेंज तो करवा रहे थे कीबोर्ड? अरे सेंटर सबसे बेकार सेंटर है। अच्छा। क्या चेंज करवा रहे हैं? बुला रहा है इस, दिखा दीजिए, बुला रहा है इस कोने में, जा रहे हैं उस कोने में। हाँ। उतने बड़े हॉल में केवल 4 इन्विजिलेटर हैं, कैसे किसका चेंज करेंगे? मेरे बगल वाले का नहीं हुआ, राइट साइड में जो बैठा था, क्या ही करेंगे? कीबोर्ड जिसका अच्छा मिल गया उसका हो गया, जिसका नहीं मिला उसका नहीं। पिछले दिन बच्चे बता रहे थे कीबोर्ड हार्ड होने पर IT ऑफिसर को बुला रहे थे। अरे कुछ नहीं कर रहे थे, सब मैनेज हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। बस आपके लक के ऊपर है, कीबोर्ड अच्छा मिल गया तो टाइपिंग हो गई।
इसका? नहीं मिला तो फिर ख़त्म कहानी। अच्छा, पैसेज किस टॉपिक से रिलेटेड था? पैसेज उतना तो थीम याद नहीं आ रहा है, लेकिन जो बड़े वर्ड नहीं थे, बड़े कम थे। स्टार्टिंग में जो थे लेंदी वर्ड जो थे, जैसे ऑर्गेनाइजेशन हो गया, इस तरह के वर्ड स्टार्टिंग नहीं थे। ज़्यादा स्पेशल कैरेक्टर नहीं था? नहीं, केवल एक जगह 19 आपके कितने स्ट्रोक बने हैं? 2000 एक्यूरेसी लगभग क्या रही होगी? एक्यूरेसी लगभग 95 प्लस ही रही होगी। कितने दिन से तैयारी कर रहे थे टाइपिंग की? टाइपिंग की प्रिपरेशन इधर मैंने बहुत दिन से छोड़ दिया हुआ है। हाँ? बहुत दिन से छोड़ा हुआ है, पहले मैं प्रैक्टिस करता था। पहले प्रैक्टिस हो आप? मेरा तो ये देख लीजिए कि CHSL में जब से बाहर हुए थे पिछले वाले में, तब से टाइपिंग कर रहे थे। चलिए, अगर आपका 1900 प्लस बन रहा है, अगर एक्यूरेसी है तो एक्यूरेसी है, क्योंकि मैं पीछे जाके 12 मिनट में हो गया था, जाके एरर सही किया कई सारे। चलिए, आपको तो नॉर्मल कीबोर्ड मिला था ना? मुझे तो मिला था, लेकिन कई लोग को नहीं मिला। बच्चों के साथ अन्याय हो गया। बिल्कुल हुआ। मैं दो सही है भाई, बरसों से मिला दो दिन से मैं इसी टेंशन में था कि जीके क्या है कि नहीं, कोई टेंशन नहीं था। कंप्यूटर क्या है, कोई टेंशन नहीं था। कीबोर्ड कैसा मिलेगा। टाइपिंग जो है पासिंग मार्क है, कंप्यूटर भी पासिंग मार्क है। कंप्यूटर जो सुबह आया था, सुबह में कंप्यूटर बड़ा टफ आ रहा है। कंप्यूटर तो बहुत टफ आ रहा है। क्या टॉपिक पूछा गया था, कुछ बताइए? जैसे शॉर्ट कीज वगैरह तो पूछे थे, लेकिन जो अल्ट और कंट्रोल सब मिक्स कर दिया था, और थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी इसमें थे, जिसमें मल्टीपल चॉइस पूछ दिया किस था। टॉपिक से थे, कुछ बताएंगे, जिससे कि आगे जिसका एग्जाम है वो देख सके? लगभग जिस टॉपिक से हर एग्जाम मतलब दोनों शिफ्ट में आया था, उसी टॉपिक से एक क्वेश्चन। मेमोरी से आया था क्या? विंडो 10 से क्वेश्चन आया था ज़्यादा। विंडो टर्म से? विंडो 10 से और MS एक्सेल से आया था। और शॉर्टकट की से 2 क्वेश्चन थे। 2 क्वेश्चन। वायरस भी आया था? नहीं, वायरस के बारे में एक वायरस आया था, की लॉगर्स का पूछा था, मतलब कीबोर्ड में वो इस तरह से वायरस से भी था। मतलब लगभग सारे चैप्टर से थे। कोई अगर नॉर्मली देख शॉर्टकट की में कंट्रोल W पूछा गया था क्या? कंट्रोल प्लस W ऑप्शन में था। ये पूछा था कि विंडोज इंटरनेट एक्सप्लोरर की शॉर्टकट से खुलेगी, एक ये था। और एक किससे कोई जो है बंद होगा, क्लोज होगा, एक ये था। और एक न्यू फाइल खोलना है मेरे एक्सेल में, तो एक ये था। 4 की पूछा था शॉर्ट। कैश मेमोरी भी पूछा गया था क्या? हाँ, पूछा था। इसमें बे था कि 4 ऑप्शन दिए थे, उसमें बोला था कि कौन सा सही नहीं है। सही नहीं है, गलत कौन सा है? हाँ, ALU भी पूछा गया था? ALU से था, एक क्वेश्चन क्या था। उसमें पूछा गया था? यही 4 ऑप्शन दिए थे, उसमें से एक, हाँ लगभग, हाँ थोड़ा। ALU पे 2 क्वेश्चन थे। 2 क्वेश्चन ऑप्शन। चलिए, थैंक यू।